आरेन तुने कुछ सोचा इसके बारे में? किस बारे में दीदी? शादी के बारे में ये कफतर बीना मा के रहेगा ऐसे तुमें लगता है कोई ऐसा मिलेगा जो एक शाधी सुदो लड़की के साथ साथ उसके बच्चे को भी समाल सके? पर इसको तो मा की ज़रत है ना तुँ अकेला इसको कब तक समालेगा? जागे हैं अंधेरे रूठे रूठे से सवेरे जागे जागे हैं अंधेरे लहरों को किनारे मिल जाएंगे सारे पस है जो लगता है दूर माही मैं तुमें बहुत बड़ी जिम्मेदारी दे रही हो तो तुम इसका अच्छे से ध्यान रखना और मेरे भाई का भी दीदी आप बिल्कुल भी टेंचन मत लो जब मैंने जिम्मेदारी उठाई है तो उसे पूरी तरह से नहीं भाऊंगी और इसे तो मैं अपने जान से जादा भी प्यार करूंगी और साथ में आरेन का भी ख्याल रखूंगी खोया है जब मिल जाएगा तूटा है जब जुड़ जाएगा चलो मैं आफिस जा रहूं इसका ख्याल रखना ठीक है तूटा है जब जुड़ जाएगा तूटा है जब जुड़ जाएगा तेरा मेरा ये सफर जाने ले आया किधर खाब देखे थे जो हो गए है चुड़ के माना दिल दा ही मेरा है कसूर ऐसे कोई भी न होवे मजबूर माना दिल दा ही मेरा है कसूर ऐसे कोई भी न होवे मजबूर क्या है परिशान कर देखने रहती है ना तो चैन से खाने रहता है ना ये कुल देखने रहता है और जो सोगू तो करता रहता है के माना दिल दा ही मेरा है कसूर ऐसे कोई भी न होवे मजबूर माना दिल दा ही मेरा है कसूर ऐसे कोई भी न होवे मजबूर माना दिल दा ही मेरा है तूटा है जो वो मिल जाएगा तूटा है जो वो जुड जाएगा माही माही तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा वो कितनी जोर जोर से रो रहा था तुम बैरी हो गई हो गलती तो मेरी है मैंने तुम पे भरोसा कर लिया और इसे तुम्हें आदे हवाले छोड़ दिया कि तुम इसका ख्याल रखोगी पर कितना कुछ भी बोल लो तुम रहोगी तो इसकी सोते लिमाई तुम इसे अपने बच्चे जैसा कभी नहीं पाल सकती हो ये सिर्फ मेरा बच्चा है इसे मैं समालूँगा आरियन आखिर तुम ऐसे सोच भी कैसे सकते हो मैं जितना उसका ख्याल रखती हूँ न तुम सोच भी नहीं सकते और रही बात वो रो रहा था और उसे दूध चाहिए था मैं दूधी गरम करने गई थी वैसे ही तुम आ गए और अगर तुम्हें यही लगता है न तो हम कभी बच्चा नहीं पैदा करेंगे मैं इसी को अपना बच्चा मान लोगी और जिन्दगी बर इसी को अपने साथ रखूँगी इससे अपने प्यार में कोई कमी नहीं रखूँगी मैं हमेशा यही सोसती हूँ कि कई मेरे प्यार में कोई कमी नहीं रह जाए मुझे माफ करना मैंने तुम्हें इतना कुछ बोल दिया पर तुमने इतनी बड़ी बात बोल दी तुमने इसके लिए ये तक बोल दिया कि तुम मा नहीं बनना चाहती तुम इसे इतना प्याद देना चाहती हो और मैं तुम्हें क्या कुछ नहीं बोल गया मुझे तुम पर भरोसा गरना चीये था ऐसी कोई बात नहीं मैं तो माँ बन चुकी हो एक औरत जब माँ बन जाए उसे समझना आसान नहीं समुन्दर की तरह गहरा उसका प्यार होता है खुला आसमान नहीं